Today's program, Salman Alvi is a very dear and old friend, goes back almost 20 years. We have worked together. We share a lot of interest. And when we were about to hold this program, he came here a couple of years back as well, and I requested him. And he was very gracious to accept my request and is here today. He holds a very special place in the music circles because of the contribution he has made when it comes to ghazal and light classical music. If in India it was Jagjit Singh who was making it popularized in the masses, in Pakistan it was undoubtedly Salman Alvi doing it for the last quarter century. And a lot of people have gained inspiration from him, and he has been performing abroad in Pakistan continuously, had a lot of albums to his credit, lots of original work. So it's always a pleasure to listen to him. Before we invite him on the stage, we have a wonderful artist from our own town who is a very, very good performer, brilliant singer, and we thought that it would be a good opportunity to request him to start the function, introduce all the musicians, and by the way, these are the best musicians we have here in the country. So I am sure that you'll all enjoy it. I'll hand it over to Tariq Hamid to come and take over the stage. And from here onwards, he'll take you through, and I hope that you all will enjoy. Have a wonderful evening. Thank you. So let me just introduce my fellows here with you, my musicians, who are basically the core team here. And without them, no artist can perform. So first of all, let me start from the very left. He's a very good bass guitarist. And he has recently moved to Canada almost, I would say, maybe 2 to 3 years back, and a very good human being. A big round of applause for Ali Kwan. On keyboards, undoubtedly one of the best keyboardists around, particularly in North America. He is a very good keyboardist, arranger, and he runs his own studio as well. Asad Khan. And our very senior artist, actually. It's my pleasure to introduce him. He is a very good guitarist, a humble human being, a sound engineer, a studio recording engineer. Please welcome Mr. Farooq. On tabla, this fellow is a very old friend of mine. By profession, he's an accountant. He plays tabla, dholak, dhol, guitar. He's a recording engineer as well. Rauf Khan. Rauf Sheikh, sorry. Khan, sorry. So I'll start off this wonderful evening with ghazal, Faiz Ahmed Faiz Sahab ki ghazal hai. Rag Malkans. पांच सुरों का राग है और लेकिन उससे पहले मैं इजाज़त लेना चाहूँगा हमारे सीनियर्स यहाँ पर बैठे हैं सलमान भाई से और बाकी सब लॉरेंस भाई हैं सब सीनियर से मैं अपनी इजाज़त लूँगा आप लोगों से भी कि अगर इजाज़त हो तो मैं शुरू करूँगा अगर आप सब लोगों की इजाज़त हो तो थैंक यू राज़े उल्फत छुपा के देख लिया दिल बहुत कुछ जला के देख लिया और क्या देखने को बाकी है आपसे दिल लगा के देख लिया
safar tha tanhai ke sehra ka unse rasmon rahat do ek kaam hui unse rasmon rahat do ek kaam hui phir yaadon ki हवा चली फिर शाम हुई दिल में मीठे मीठे दर्द के फूल खिले नाम हुई फिर यादों की हवा चली फिर शाम हुई दिल में मीठे मीठे दर्द के फूल खिले तेरा नाम हुई दिल की एक एक धड़कन तेरा नाम हुई फिर यादों हवा चली फिर शाम हुई Thank you.
हमेशा के इशारे हैं. फिर लख करोड़ हजार हुए, फिर ओ तो बाज शुमार हुए. इस अल्फ दा नुक्ता न्यारा है, एक अल्फ पढ़ो छुटकारा, एक अल्फ पढ़ो ओ एक अल्फ पढ़ो छुटकारा. हुस्न जवानी दुनिया फानी हो, हो हुस्न जवानी दुनिया फानी, शहर आनी जानी रहो.
takdi ho. ਲੱਕੜੀ ਜਪਦਾ ਜਾਵੇ ਮੌਲਾ ਨਾਮ ਨਾਮ ਮੌਲਾ ਨਾਮ ਨਾਮ ਮੌਲਾ ਨਾਮ ਨਾਮ ਮੌਲਾ ਨਾਮ ਨਾਮ ਪਾਗਾਂ ਵਾਲਿਓ ये कनाडा मेरा दूसरा ट्रिप है और इत्तेफाक ये है कि दोनों बार जब मैंने परफॉर्म किया है तो वो ग्रीनिच के लिए किया है और इरफान के कहने पे ही किया है. मुझे ये भी अंदाज़ा नहीं कि आप में से कितने लोगों ने पिछली दफ़ा सुना था या नहीं सुना था, और नहीं सुना था तो अच्छा ही किया था वैसे. आज कोशिश करूँगा कि आपको कुछ जो कुछ मुझे याद है, कुछ गज़लें, कुछ गीत, कुछ फरमाइशें मुझे पहले से मिल गई हैं, कुछ हुक्म मुझे पहले से मिल गए, तो दोनों का ख्याल रखते हुए आपको अपने साथ रखूं. म्यूजिशन माशाल्लाह यहाँ बहुत अच्छे बैठे हैं, मुझे बड़ा मज़ा आ रहा था वहाँ पे. और वो अब पता चला मुझे कि पाकिस्तान म्यूज़िक आहिस्ता सा कम क्यों हो गया, सब आपने यहाँ बुला लिए अच्छे म्यूजिशन. तारिक साहब ने बहुत अच्छा शुरू किया और मैंने पहली दफ़ा इनको आज लाइव सुना. माशाल्लाह बहुत अच्छा गाते हैं, बड़ा अच्छा टोन है इनका. और अगर टोरंटो के पास ये हैं तो इनसे इनको सुनते रहें, क्योंकि इन्होंने बड़ा अच्छा शुरू किया था. मुझे अच्छा ये लगा कि इन्होंने किसी राग से शुरू किया. राग डरने वाली चीज़ नहीं है, असल में हमने डरा दिया है उससे. मैं मार्केटिंग का आदमी हूँ जी, और मैं ये समझता हूँ कि हमारी म्यूज़िकी बहुत खूबसूरत है, उसकी पैकेजिंग ठीक नहीं हुई. अगर प्रोडक्ट बहुत अच्छी है, पैकेजिंग अगर ठीक तक आप तक पहुंचती तो शायद आपको एक्सेप्टेबल होती. तो मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं लाइव गा रहा हूं तो उस पैकेजिंग में आप तक पहुंचाऊं कि जहां आप उसको अप्रिशिएट कर सकें. इरफान साहब मेरे दोस्त तो हैं ही, मगर ये बहुत उम्दा शायर भी हैं, और ज़ाहिर है कि जो अच्छा शायर होता है वो बड़ा क्रिएटिव आदमी होता है. इन्होंने मुझे हुक्म दिया है कि मैं एक ऐसी ही लाइट सी ठुमरी है जो आपकी सुनी भी होगी उससे शुरू करूं, मगर ये शायद मुझे सुन चुके, पता नहीं मैंने पिछली दफ़ा भी गाई यहाँ पे, मुख्तलिफ में गाता हूँ कौन से गाई थी, मगर मगर मैं करता ये हूँ कि सिर्फ वो आपका डर और खौफ निकालने के लिए मैं कोशिश करूँगा कि उसमें बोल या ताने ज़्यादा ना गाऊँ, बल्कि आपको उसकी मिठास सुनाऊँ कि जो क्लासिकल की होती है. याद रखिएगा कि जो गाने आपको 50-60 साल पुराने भी हो गए हैं ना, वो आज तक याद हैं. अब भी वो गाना बजता है आप साथ गाते हैं, उसके पीसेस तक आपको याद होते हैं,
और अगर मैं आपसे पूछूं कि पिछले साल का सुपर हिट गाना कौन सा था, उसका एक बंद दोहरा दें, तो आप नहीं दोहरा पाएंगे, मेरी गारंटी है। अगर मैं कह दूं कि जो सुपर जिसने सारे अवार्ड्स लिए हों उसको पूरा एक बंद दोहरा दें, आप नहीं दोहरा पाएंगे। मगर मैं आपसे कह दूं कि मोहम्मद रफ़ी का गाया हुआ, या मैडम नूर झा का गाया हुआ, या मेहदी हसन साहब का गाया हुआ आज से 60 साल पुराना एक गीत गुनगुनाए, दो चार लाइनें आपको याद आ जाएंगी जब मैं गाना शुरू करूँगा। और यही कमाल है हमारी मौसीकी का कि वो रच जाती है कानों के अंदर और वो बहुत देर पाए। Thank you.
शुरू में बता देता शायद आप डर जाते, पता नहीं क्या गाने जा रहे हो, मगर ये कितना मीठा माहौल है। Thank you.
अच्छा जी मैं ताल चेंज कर रहा हूँ क्योंकि बाज दफ़ा ताल चेंज कर दें सुर वही रहते हैं उसका इम्पैक्ट चेंज हो जाता है मगर सुर वही है उस जमाने का पॉप होगा गालिबन ये मगर चलते हुए गीत जो थे वो भी रागों में बनते थे तब देर पाओ का कहते हैं जब रंग जम जाता है तो मैं उसके बाद कुछ नहीं जमता तो मैं जमने इतना जमने ना दूँ कि फिर उसके बाद मैं जो गाऊँ वो हल्का लगे तो हम वहीं पे ख़त्म करेंगे जहाँ से हमने शुरू किया था इसको
इकबाल अजीम साहब की गजल है. मैंने इसको टेलीविजन के लिए तो रिकॉर्ड किया है, अब तक शायद नहीं पहुंची हो या शायद पहुंच भी गई हो, मगर इस गजल को गौर से सुनिएगा. इसका एक एक शेर जो है वो बहुत मुरस्सा बहुत सजीवी गजल है. झिड़की न दो
इसका क्या ठीक है Thank you.
खालिश चलूंगी सभी चलता तो नहीं इन मौजों में खुशी तो नहीं
पूछा जाता है जी पहले क्यों गाने इतने देर पर होते थे, उसकी वजह शायद यही थी कि शायरी भी अच्छी थी, गायकी भी अच्छी थी, धुन भी अच्छी थी। हालांकि यह है फिल्मी, मगर भारत बड़े शायर ने लिखा, बड़े कंपोजर ने इसको कंपोज किया।
चैलेंज थी, इसलिए इनको बताए बगैर बताए। उसकी वजह यह है कि इसकी जो अल्फाज का मतलब बहर तो बहरहाल है ही शायरी की, मगर कोई मिला तो किसी और की कमी हुई है। अब ये जो हुई है ये गाने में बड़ा मुश्किल पड़ रहा जब तर्ज बनाए, क्योंकि ये सीधी शायरी नहीं है। यानी सॉरी अगर मैं कुछ गलत बात कह जाऊँ तो भाई, मगर मेरे लिए एज ए गज़ल सिंगर कोई मिला तो किसी और की कमी हुई है। सो दिल ने बेतलबी इख्तियार की हुई है, ज़रा सा मुश्किल पड़ रहा था तर्ज बनाना, मगर देखिए शायद आप लोगों को पसंद आए। Yeah.
زمین میں بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے, مطلب میرے خیال ہے 5 غزلیں تو میں پڑھ چکا ہوں. صبا اکبر بھائی صاحب کی غزل ہے اس کے اندر, بہت ساری ہے, مگر مجھے پتہ نہیں کیوں یہ شبیب جیپوری صاحب والی غزل زیادہ پسند ہے. ہر ایک لمحہ شب غم ہے کیا کیا جائے, اور یہ کیا کیا جائے جو ہے نا, یہ بہت لوگوں نے, ہر ایک لمحہ شب غم ہے کیا کیا جائے, امید صبح بہت کم ہے کیا کیا جائے. اور اس کے شعر کمال کے ہیں, اگر آپ سنیں گے. ہر ایک لمحہ شب غم ہے کیا کیا جائے, ہر ایک شب غم ہے کیا کیا جائے, امید صبح بہت کم ہے کیا کیا Yeah.
Yeah.
साहब ने कलवाजी साहब अपने तौर पर बारह बहुत उम्दा शायर है पटना यूनिवर्सिटी के उर्दू के डिपार्टमेंट उन्होंने इसी ज़मीन में बदल कही तो उसमें से एक शेर ले रहा हूँ शायद आपको नया होता कुछ रोज से दिन शहर में उस न हुए आवारा शब्द
क्या कहूँ
I'm not afraid to die.
Thank you.
अब से राबता I'm gonna be the same.
zeher milta raha zeher peete rahe zeher milta raha zeher peete rahe roz marte rahe roz jeete Good.